भाई वो क्या कहता है, वो कह नहीं रहा था कि भाई भी इधर जमीन कटने वाली है, बस उसका इंतजार है। क्या वो कह नहीं रहा था, मतलब तेरे सामने कहा या नहीं कहा मुझे याद नहीं। उसकी हाईवे के पास जमीन कटने वाली है, मतलब जमीन कट के पास हाईवे कटने वाला है। ठीक है, जमीन कटने वाली। अबे उल्टा बोल रहा था तो गांडू, मैंने सीधा भी तो खुद कर दिया। तेरा तो पेपल को पेपाल में गया, पेपाल को पेपल अब क्या बोल रहा था मैं फिर बोल गया। तेरा पेपाल मैंने सही करा था। तेरा पेपाल मैंने सही करा था भाई, ठीक है ना।